What's the problem? धोखेबाज सब कुछ जानते हुए भी अनजान बन रहा है, पूछता है व्हाट्स द प्रॉब्लम। क्या आपका सप्लायर भी सब कुछ जानते हुए आपसे पूछता है व्हाट्स द प्रॉब्लम और आपको सही सॉल्यूशन नहीं देता? तो ऐसा ही कुछ सिनेरियो हमारे क्लाइंट के साथ हुआ, जिन्होंने दूसरे किसी वेंडर से जीएसटी के डिटेक्टर लिए। तो ये दोनों स्मोक डिटेक्टर है, तो ये है ओरिजिनल जीएसटी का डिटेक्टर और उन्हें दिया गया ये डिटेक्टर। उनके साइट पे सब जब पहुंचा, उनके क्लाइंट के सामने जब उनका पैकेज खुला, तो उन्हें शर्मिंदगी इतनी ज्यादा हुई कि उन्हें पता चला कि ये डिटेक्टर ही नकली है। और अगर आप भी अपने प्रोडक्ट वेरीफाई कराना चाहते हो तो दिए गए नंबर पे मुझे कॉन्टैक्ट कीजिए, ताकि मेरी टीम आपको एक बढ़िया सा सॉल्यूशन दे सके इसके लिए, और बता सके कि क्या आप जो प्रोडक्ट दूसरे वेंडर से ले रहे हैं क्या वो ओरिजिनल है या फेक है। और अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ सिनेरियो हुआ है तो मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। थैंक यू।